राम राम नमस्कार सब भाइयों को भाई, जय गौ माता की। ये देखो भाई, आज अपना 44 का दिन है और जो अपने फार्म पे दो जो गौ माता है, एक गिरलैंडो, जय श्री श्याम, एक हरियाणा। टॉप की हरियाणा गौ माता है भाई। मेरे हिसाब से 14 से 15 किलो दूध अब की बार आराम से निकाल देगी। और जो है दूसरे ब्यात की गौ माता है भाई, बहुत ही सुपर क्वालिटी की गौ माता है। साथ में बछड़ी है। कल ही जो गौ माता ने एक सुंदर बछड़ी को जन्म दिया था, हरियाणा नस्ल की बछड़ी। और ये गिरलैंडो इसके साथ में बछड़ा है। 19-20 किलो दूध इसमें तैयार है भाई। अब ये देखो, हरियाणा नस्ल की जो गौ माता है उसकी चलते हुए की जो वीडियो है वो आप देख सकते हैं। सुंदरता और शांतपन में बेजोड़ गौ माता है भाई। ये देखो, जो अडर की बनावट है वो बहुत ही सुंदर और बहुत ही बड़े अडर की गौ माता है भाई। ये देखो, तो साथ में बछड़ी है भाई। अब दूसरे ब्यात में जो है ब्याई है और सुंदरता में जो बेजोड़ गौ माता है भाई। तो इसकी मिल्किंग वीडियो भी मैं इसी वीडियो में लगा दूंगा भाई अभी। तो ये देखो भाई, तो ये जो गौ माता है ये दिन में अपने ये देखो भाई, जो एक और थारपारकर नस्ल की गौ माता, साथ में जो है साहिवाल नस्ल की बछड़ी है भाई। और नवीन से एक भी काम जो है वो अच्छा नहीं होता भाई। मतलब ये चाहिए अपने अपने आप से कितना भी जो है अच्छा काम कर ले, लेकिन इससे जो है अच्छा काम होता ही नहीं। देखो, एकला ट्राई कर रहा था चढ़ाने की कि मैं एकला ही चढ़ा दूंगा, गौ माता अपने आप ही छूट गई। कुछ आराम तो चला होता फिर भी छोड़ दी ये भाई जी। फिर ये देखो, अब जो है मिल्किंग वीडियो चलेगी हरियाणा नस्ल की गौ माता की। थोड़ा सा एक जो 5वां थन है वो भी है भाई। तो वीडियो बनाने वाला थोड़ा सा ऐसा ही भाई था जिसने जो है बिल्कुल एक नॉर्मल सी और रेफरेंस के तौर पे जो भाई लेना चाहे, देखना चाहे, वो अपनी आके और एक साफ़ सुथरी जो वीडियो है वो भी ले सकता है मेरे व्हाट्सएप पे LOI बोल के। तो कॉन्टैक्ट नंबर मेरा लगातार स्क्रीन में चलता रहता है। 43वें दिन की सुबह सुबह की ये वीडियो है भाई मिल्किंग की। और शाम को जो है वो भी मैं वीडियो में ही आपको दिखाऊंगा भाई, मिल्किंग वीडियो दोनों की, इसकी भी हरियाणा नस्ल वाली की भी। और जो है ये देखो भाई, जो चुआई है वो बहुत ही जो सुपर फास्ट है भाई। तो शाम की वीडियो भी मैं इसकी इसी वीडियो में जो ब्लॉग है अपना इसमें ही लगा दूंगा। ये देखो भाई, बिल्कुल शांत है गौ माता। और जो है नॉर्मल वीडियो लगाई थी लगभग 1 मिनट की या 1 मिनट 20 सेकंड 30 सेकंड की वीडियो है ये। इसमें आप कोई भाई देखना चाहे तो सिर्फ ये देख सकता है कि गौ माता में कितना जो है शांतपन है और कितनी सुंदरता है। तो ये देखो भाई, शाम का जो ब्लॉक है अब वो स्टार्ट हो गया है। ये देखो, थारपारकर नस्ल वाली गौ माता है, इसके साथ में एक सुंदर साहिवाल की जो बछड़ी है। एक ये हरियाणा नस्ल की गौ माता है, इसके साथ में भी बछड़ी है। और जो एक बड़े साइज की जो गिरलैंडो जो गौ माता है, ऊंचे दूध की, ऊंचे लेवल की, उसके साथ में भी बछड़ा है। 2 गौ माता अपने फार्म पे हैं, उनमें तो बछड़ी है, एक जो गौ माता है उसमें बछड़ा है। तो ये देख सकते हैं, ये अपनी गिरलैंडो जो गौ माता है, इसमें 18-19 अगर पूरा जो है आपा दूध निकालेंगे तो 20 के जो आंकड़े हैं वो ये गौ माता छू जाएगी भाई। बिल्कुल कांटे का दूध बोल रहा हूँ मैं ये। और ये थारपारकर नस्ल वाली है, इसमें आज 12-13 दिन की बेई में 15 किलो दूध हाल फिलहाल तैयार है। साथ में जो है बछड़ी है एक साहिवाल नस्ल की। और ये देखो भाई, जो है मैंने बोला था सब भाइयों को, गिरलैंडो जो गौ माता है उसकी जो मिल्किंग वीडियो, ये अपने भाई हैं वीर सिंह, ये आ गए थे। तो फिर मैंने वीडियो जो बनाई
ये पिछले पिछले थनों में एक बहुत बड़ी जो बाल्टी है वो भरती थी। ये देखो भाई, मतलब 10-12 आदमियों के बीच में जो गौ माता दूध दे रही है, शांतपन में किसी प्रकार की कोई भी त्रुटि नहीं है गौ माता में। ये देखो भाई, बहुत बड़ी बाल्टी है। 2 थनों में एक बाल्टी भरती है, 2 थनों में, अगले 2 थनों में एक बाल्टी और भरती है। मतलब इसमें 18 और 19 किलो के बीच में दूध तैयार है, देख सकते हैं भाई। ये बाल्टी, ये दूसरी बाल्टी जो है वो ले ली है उस भाई ने। ये देखो, ये देखो भाई। और जो है आगे चल के मैं हरियाणा नस्ल वाली जो गौ माता है उसकी भी जो वीडियो है, मिल्किंग वीडियो, वो भी मैं आप भाइयों के साथ जो है साझा करूँगा भाई। इसमें एक अच्छा दूध है वो तैयार है। और आज जो है गौ माता मेरे हिसाब से 8-9 दिन की ब्याई हो गई भाई। तो कोई भी अच्छा जो व्यूअर्स हो, जो एक डेयरी के पर्पज से या फिर अपने घर पीने के लिए जो गौ माता है वो लेना चाहे तो ले सकता है भाई। उच्च क्वालिटी का गोधन है भाई, शांत शरीफ बहुत अच्छा है, चुआई दुआई है वो बिल्कुल नरम चुआई है। आप 2 से 3 मिनट में ही जो है पूरा दूध निकाल देंगे। अगर आपको अच्छा जो है दूध निकालना आता है तो आराम से आप जो है 2 से 3 मिनट में या 4 मिनट में आप दूध आराम से निकाल सकते हैं भाई। ये देखो भाई, अब जो है बछड़े को जो उसका आँख है वो आराम से पिलाया जाएगा भाई। और आगे चल के मैंने बताया था, ये देखो हरियाणा नस्ल वाली की चुआई सुबह की भी दिखा दी, सुबह की भी दिखा दी और शाम की। ये देखो भाई, दोबारा से ये जो भाई हैं वीर सिंह ये दिखा रहे हैं। सिर्फ एक जो त्रुटि है जो कि एक 5वें थन का जो निशान है वो है, बाकी अन्यथा गौ माता में एक कंपटीशन लेवल की गौ माता है। रंग से लगा लें, चाहे अडर की बनावट से लगा लें, माथे में पोल है वो भी बहुत अच्छा है भाई। तो आप देख सकते हैं भाई। तो ठीक है भाइयों, राम राम, जय गौ माता की। अगली जो अच्छी गौ माता है उसके साथ मिलते हैं आप।